वेलकम बैक माय चैनल गेमिंग शिवांश। आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बताऊंगा, जो है कि आप इस पोकेमॉन गो को हैक कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है फेक लोकेशन। मुझे एक बात का बहुत अफसोस है, ये थोड़ा सा लैग हो सकता है, तो इसके लिए मुझे बहुत माफ़ी। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा हुआ है, फेक लोकेशन, फेक GPS लोकेशन रूट एंड जॉयस्टिक। तो मैं इसको ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पर एड्रेस लिखूँगा। ब्रियॉन्ट पार्क, ये आ गया, ब्रियॉन्ट पार्क न्यूयॉर्क। तो फ्रेंड्स, ये ब्रियॉन्ट पार्क आ गया है। मैंने ये यहाँ पर लोकेशन कर दी है, ये पूरा ब्रियॉन्ट पार्क है। तो फिर आपको इस बटन पर क्लिक करना है, फिर इस टाइप का आएगा कुछ आपके सामने। इस टाइप का इंटरफेस आएगा, कोई सा भी ऐड हो सकता है वो। फिर आपको जूम आउट करके देखना है कि ये ब्लू डॉट कहाँ आया है। अगर ये काफ़ी दूर है तो आप फिर से कर सकते हैं। ये अभी भी काफ़ी दूर है, तो मैं एक बार फिर से करूँगा। आपको ऐसा 3-4 बार करना होगा। तो ये लोकेशन ब्रियॉन्ट पार्क पर आने ही वाली है। अब ये लोकेशन आ चुकी है यहाँ पर। तो आपको इसे कट कर इस पोकेमॉन गो को ओपन करना है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ये वीडियो बिल्कुल भी फेक नहीं है, ये पूरा रियल है। इसमें लोडिंग में थोड़ा टाइम लगता है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर एक जिम है। ये देखिए ऐसे ही आपको कोई पॉकेमॉन मिल जाते हैं, जैसे मुझे ये यहाँ पर ये मुखाई मिला है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है जॉयस्टिक। फ्रेंड्स, मैंने पहले कहा था ये थोड़ा लैग कर सकता है। आप इससे कहीं पर भी जा सकते हैं।
So फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना मत भूलिए। आप इस जॉयस्टिक को हटा भी सकते हैं।